I am Iffat Siddiqui from Iffat Siddiqui's Herbal and Natural Beauty Care Products, and I am today here at Dazzling Beauty Salon and Training Center by Afsha. 8-10 साल हो गए हैं आपको इस फील्ड में, शुरू किया था जब आपने, तो कैसा रहता है यहाँ पर एक्सपीरियंस आपका? अलग अलग बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है मेरा काम पसंद किया जाता है। अगर आप ईमानदारी से काम करेंगे तो आपके क्लाइंट खुद ब खुद आपके पास Clean, neat, maintained. It is a late time to close salons normally, so you seems a parlor empty, and this is a very ideal situation here to picturize the picture and video here for me. ये आप देख सकते हैं तमाम प्रोडक्ट्स बहुत अच्छी रखी हुई हैं जो कि अफशा यहाँ पर यूज़ कर रही हैं अपने क्लाइंट्स के लिए। अफशा, आपके चार्जेस कहाँ से स्टार्ट होते हैं फेशियल्स के? फेशियल 1000 से स्टार्ट है। माशाल्लाह से छोटा सा बहुत ही मुनासिब सा साफ़ सुथरा सा पार्लर आपने बनाया हुआ है। बहुत अच्छा लगा आपका सारा सेटअप, और आपके पार्लर की बरकत के लिए दुआ गो है। और इंशाल्लाह आप देखें अपनी क्लाइंट्स को दें GunjOil, और होपफुली कि जिस तरीके से कराची में ये जो है सक्सेसफुली यूज़ कर रहे हैं लोग, उनको शिफा मिल रही है, यहाँ पर भी जो है वो यूज़ करेंगी ख़वातीन हज़रात और उनको भी फ़ायदा होगा इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच अफशा, आपसे मिलकर बहुत खुशी हो रही है मुझे और बहुत अच्छा लग रहा है। थैंक यू सो मच। थैंक यू।